फ्रेंड्स स्वागत है एसपी बाइक टेक्निकल में। तो सो गाइस आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इसे देख पा रहे मेरे पास एक बाइक आई हुई है। ये बाइक में ये प्रॉब्लम आ रहा है, जो हमारे आगे का फ्रंट का जो शॉकर है उसमें खट खट की आवाज़ें आ रही है। तो इसको कैसे सही करेंगे मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो में बिल्कुल ईजीली तरीके से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे जैसे देख पा रहे आपको जो इसका पहिए का जो एक्सल लगा होता है उसको खोलना पड़ेगा। 19 नंबर का होता है, उसको खोलना पड़ेगा। मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे इसे देख पा रहे जो है 19 नंबर का लगा रहता है एक्सल, इसको हम खोल लेंगे फटाफट। तो अभी ये देख पा रहे पहिया मेरा खुल चुका है, आपको भी खोल लेना है। और इसके अंदर जैसे देख पा रहे 10 नंबर के 4 नेट लगे होंगे मोटर गार्ड के, इसको खोलना पड़ेगा। तो चलिए इसको खोल लेते हैं 10 नंबर की इस मिनट की मदद से। आई होप जैसे देख पा रहे मैं खोल लिया हूँ, आपको भी इस तरीके से खोल लेना है, काफ़ी इजीली तरीके से खुल जाएगा। यहाँ पे अंदर जैसे देखोगे यहाँ पे 12 नंबर का एक बोल्ट भी लगा रहता है, इसको भी खोलना पड़ेगा और इसके ऊपर वाला जो होता है 12 नंबर इसको भी खोलना पड़ेगा। तो चलिए फटाफट हम खोल के फिर मैं आपको दिखाते हैं किस तरीके से इसको खोलना है। तो फ्रेंड्स इसको टाइट करके यहाँ पे हम क्या करेंगे 27 नंबर की चाबी से इसको हम खोलेंगे कुछ इस टाइप से, इधर से आसानी से खुल जाएगा। इसी तरह फ्रेंड्स हम दोनों साइड का जो होता है शॉकर का 27 नंबर का उसको हम खोल लेंगे नेट को। तो फ्रेंड्स हमारे जो दोनों शॉकर थे एक्चुअली में फ्रेंड्स खुल चुका है। अब तो हम आपको इसको दिखाएंगे इसको खोलना कैसे, इसमें करना क्या है बिल्कुल इजीली मैं बताऊँगा स्टेप बाय स्टेप। बने रही वीडियो पे तभी आपको पता चलेगा स्टेप बाय स्टेप कैसे बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसको खोलते हैं। इसको हम क्या करेंगे खोल लेंगे। इजीली खुल जाएगा। लगाता है जैसे पर एक बुश आटा में एक वाइसर लगा होता है, तो इसमें जो एक स्प्रिंग भी लगा होता है। तो फ्रेंड्स टोटली बारीकी से सारा निकाल लेंगे स्टेप बाय स्टेप। इसका सब निकालेंगे। और फ्रेंड्स इसका जो ऑयल है इसको निकाल देंगे। फ्रेंड्स अगर आपकी साकर का जो सील होता है वो ख़राब हो गया लीकेज हो गया तो फ्रेंड्स आपको चेंज कर देना है। अगर जो साकर सील आपका अगर लीकेज है तो फ्रेंड्स इसको चेंज कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमारा अभी सॉकर लीकेज नहीं है। जो ऑयल है ऑयल जो सील लीकेज है निकले तो मैं इसको चेंज नहीं करूँगा, इसको सिर्फ इसका ऑयल भी चेंज करूँगा। दोनों में सेम प्रोसेस रहेगा फ्रेंड्स। उसमें एक बुश लगा होता है, एक वाइसर लगा होता है, एक स्प्रिंग लगा होता है। तो फ्रेंड्स चलिए फटाफट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसका भी जो सील है दो लीकेज नहीं है जैसे कि देख पा रहे हैं। तो जो इसका मैं चेंज नहीं करूँगा, सिर्फ ऑयल पर सिर्फ चेंज करूँगा। आपको इसको क्या करना है, रोल से या डीजल से इसको क्या करना है अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है। तो चलिए फटाफट क्लीन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैं अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया, तो आप भी क्लीन कर लीजिएगा। फ्रेंड्स ये पेट्रोल डाल के क्लीन करना है तो दोस्त इसको क्या है साकर को उल्टा करके रखना है ताकि वो अच्छे तरीके से वो क्लीन हो सके। इसमें फ्रेंड्स 150 ml पड़ेगा। इसमें फ्रेंड्स जैसे देख पा रहे 175 ml है, 175 ml है। तो इसमें फ्रेंड्स सिर्फ मात्र 150 ml पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इसमें कुछ तो नापने वाला है नहीं, फिर भी इसको अंदाज से डाल देंगे यहाँ तक एक आध। तो चलिए फ्रेंड्स डालते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, स्प्रिंग को डालना है। पहले देखिए स्प्रिंग कुछ इस टाइप से जाएगा नीचे, स्प्रिंग करते हैं। स्प्रिंग पहुँचा, स्प्रिंग हो गया। एक वार्सा लगाएंगे इसमें, वार्सा और फ्रेंड्स एक बुश लगाएंगे। ये वाला बुश जो है इसको दो उल्टा सीधा कुछ भी नहीं होता, कुछ भी शार्ट लगा सकते हो, लगा देंगे। और फ्रेंड्स ये जो ऑयल है ऑयल को खोल के हम इसमें 150 ml डालेंगे। चलिए फ्रेंड्स डालते हैं।
तो फ्रेंड्स इतना इतना बचा लेना, जितनी देर में बचा लें। इसमें 175 ml है, इसको जस्ट ऐसे स्टार्ट। तो फ्रेंड्स सेम प्रोसेस रहेगा दूसरे वाले सॉकर में। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट कर लेते हैं दोनों सॉकर, फिर हम आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने दोनों थे सॉकर एक्चुअली में सब ऑयल वगैरह सारा डाल दिया हूँ। और फ्रेंड्स चलिए इसमें हम इसको लगा के दिखाते हैं। जो कटकट की प्रॉब्लम थी सॉल्व हो गया, बिल्कुल इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स लगाते हैं बाइक में। तो फ्रेंड्स मैंने सॉकर और मुडगार्ड को इजीली मैंने इंस्टॉल कर लिया हूँ। और फ्रेंड्स मैं इसका व्हील लगा के फिर देने की हमारा जो कटकट की आवाज़ है वो सॉल्व हुआ कि नहीं है। तो फ्रेंड्स मैंने जैसे देख पा रहे व्हील और सारा मुडगार्ड वगैरह जो भी था सॉकर ऊपर में लगा लिया हूँ। फ्रेंड्स इजीली हमारा जो खटखट की आवाज़ें आ रही थी साकर से वो फाइनली ख़त्म हो चुका है। आपको भी कुछ इस प्रकार से अगर जो आपकी बाइक के फ्रंट का जो साकर आता है उससे आवाज़ आती है तो उसका जो मोबिल होता है चेंज कर दीजिए, वो भी हिसाब से डालिएगा जिस हिसाब से मैंने बताया हूँ, ठीक है। सॉकर है तो बिल्कुल हार्ड हो जाता है। तो फ्रेंड्स एक्चुअली में दोस्त कुछ इस तरीके से आप भी सोल्व कर पाओगे। तो फ्रेंड्स अगर जो लीकेज करता है तो दोस्त इसको चेंज कर लीजिएगा और उसके बाद में ऑयल जो है यानी कि नया डालना। फ्रेंड्स एक्चुअली में जो इंजन का ऑयल होता है फ्रेंड्स उसको मत डालिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स उसका ऑयल वो इसका नहीं होता, क्योंकि वो काफ़ी हैवी वाला ऑयल होता है, इसीलिए दोस्त उसको यूज नहीं करना। और एक्चुअली फ्रेंड्स इसमें जैसे कि आपको मैं बता दूं, बहुत सारे मैकेनिक भाई यहाँ बहुत सारे लोग हैं कि जो इंजन की जो ऑयल होता है फ्रेंड्स उसका यूज कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स उसका यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स वो काफ़ी अच्छे ग्रेड का होता है। तो फ्रेंड्स इसलिए यहाँ इसके लिए खास करके दोस्त सॉकर ऑयल बनाया गया है, तो दोस्त उसको यूज कीजिएगा, मैं रिकमेंड करूँगा आपसे। तो कुछ इस तरीके से दोस्त हमारा जो है बिल्कुल आसान तरीके से दोस्त इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं आएगा।